তোমার আমার দেখার বিষয় হলো মুসলিম দেশের কোন সরকারের সম্পর্ক আল্লাহর সাথে আছে। যার সম্পর্ক আল্লাহর সাথে নাই ওই সব ওই সরকারকে তোয়াক্কা করার কোন সুযোগ আমাদের মতো মুসলমানের নাই, ইমানদারের নাই। কারণ ইমানদার চাইবে একমাত্র কার কাছে? আল্লাহর কাছে। একটা কাজ করো তুমি, এই যে আমাদের বাসায় একটা কুত্তা আছে না, সারাদিন উঠানে উঠানে থাকে, কুত্তার লেজটা সোজা করে দিতে বলো জিনকে। তো জিনরে বলল, জিন বলল আরে এটা কোনো কাজ, এত বড় বড় কাজ করে ফেললাম, এই কাজটা কি আর বাকি থাকবে? তাহলে এটা তো আমি এক মুহূর্তেই করে ফেলবো। এখন জিন গিয়ে সোজা করে দেয়, আবার একটু পর যেমন ছিল তেমনই হয়ে যায়, আবার সোজা করে দেয়, আবার কুত্তার লেজ বলে কথা, যেমন ছিল তেমনই হয়ে যায়, ওর মাথাই ধরে না। অবশেষে ওই লোক গিয়ে তার একটু হেল্প করলো, তারে গিয়ে ঘি দিল, ঘি যে ঘিটা দিয়ে একটু টেস্ট করে দেয় কোনোভাবে এটারও সোজা রাখা যায় কিনা। এখন ঘি মালিশ করলো জিন, মালিশ করে আবার সোজা করে দিল, এখন তো আগের চাইতে আরও স্প্রিং বেশি হয়ে গেল। আগে একটু সময় লাগতো, এখন চুং চুং করে একেবারে মুহূর্তের মধ্যে আবার বাঁকা হয়ে যাচ্ছিল। বেচারার পুরো দিন শেষ হয়ে গেল, জিনের ঘাম ছুটে গেল, তবুও পারলো না লেজটা সোজা করতে। এই ওসিলায় তারও জান বেঁচে গেল, বহুরও জান বেঁচে গেল, পুরো ফ্যামিলিটা নিরাপদ হয়ে গেল। তো এরকম যদি আসলে কারো লেজ বাঁকা থাকে, হরে যতই বোঝান কোনো লাভ নাই, যত বোঝাবেন বোঝাতে বোঝাতে ক্লান্ত হবেন, ও বলবে যে দিন শেষে বিচার যাই হোক তাল গাছ আমারই থাকবে। আমি তরুণদেরকে বলতে চাই, ছাত্র জনতা যে বিপ্লব করেছে, ছাত্র জনতা এই যে কোন অভ্যুত্থান করেছে, পৃথিবীর অনেক বিপ্লব অনেক গুরু অভ্যুত্থান আমি ইতিহাস পড়েছি, আমি দেখেছি, বিশ্লেষণ করেছি, কিন্তু বিগত আগস্ট জুলাইয়ে যে অভ্যুত্থান হয়েছে সেই অভ্যুত্থানের পিছনে ছিল আল্লাহর শক্তি। কার শক্তি ছিল? আল্লাহর শক্তি। সেই আল্লাহর শক্তির সাথে নতুন বাংলাদেশে যদি কেউ বেইমানি করতে আসে, জনগণ বরদাস্ত করবে না, করবে না, করবে না। লেকিন মেরে বাংলাদেশ কে নওজবানো, তুমনে তো আপনি আঁখো সে দেখা, জব 5 আগস্ট কা দিন সর জমিনে বাংলাদেশ মে আয়া, পুরি দুনিয়া নে দেখা, আরব নে ভি দেখা, আজম নে ভি দেখা, অঙ্গ্রেজ নে ভি দেখা, কংগ্রেস নে ভি দেখা, जब मुल्क के बांग्लादेश के ये नौजवानों ने सरों पर कफन बांधे, इनका मुकाबला करा, 5 अगस्त को सारे हिंदुस्तान में भाग गए। তবলিগ জমাতে ফতোয়া শিকায়নি মাতো না, আর আজীবন যদি তবলিগ জমাত খাটাইলাই মুফতি হইতে পারবো, হাফিজুল কোরআন হইতে পারবো, মুহাদ্দিস হইতে পারবো, হ্যাঁ হাবিদ হইতে পারবো, দিনদার হইতে পারবো, কিন্তু মুহাদ্দিস হইতো, হাফিজুল কোরআন হইতো, বড় আলিম হইতো, বড় মুফাসসির হইতো, মাতো না, পারবো নি, পারবো নি, পারতো না। এর লাগে তবলিগের জমাত ফতোয়া নাই, তবলিগ জমাত কি নাই কও না, ফতোয়া নাই, তবলিগি জামাত ফতোয়া নাই, কোনো ফতোয়া নাই, মৌলানা সাদ সাবে ফতোয়া দিলা, এটা তবলিগি জামাতের আদত আর উসুলের খিলাফ করল। মেরে প্যারে ভাইও, রব্বে কায়নাত নে হম সবকো এক মকসদ কে লিয়ে পেদা করা, হম সবকা ওজুদ সিরিফ এক মকসদ থা, হম সবকা ওজুদ সিরিফ এক রাস্তা থা, হম সবকা ওজুদ সিরিফ ইসলিয়ে থা কি জিসকা মিসদাক হম বনে, ইয়াকা নাবুদু ওয়া ইয়াকা নাস্তাঈন। মেরে প্যারে ভাইও, রব কে উস কিতাব মে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে হক ওয়ালো কি ভি পেহচান করা দি, বাতিল কি ভি পেহচান করা দি, আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে হক ওয়ালো কে সর বুলন্দি করনে কা তমাম ওয়াকিয়াত কে তসকিরে কর দিয়ে, আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে বাতিল কো নাকাম করনে কা ভি তসকিরা কর দিয়া। ইয়ে তসকিরা কব সে শুরু হুয়া, রোয়ে জমিন পর সবসে পহলে ইনসানো মে কলেমে হক বুলন্দ করনে ওয়ালে কৌন থে, উনকে সামনে বাতিল কৌন আয়ে। মেরে প্যারো, জব আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে আপনে দস্তে কুদরত সে
इस रोए जमीन पर इस पूरी कायनात में अपने मखलूकात में से एक मखलूक को बनाने का फैसला करा, जिस मखलूक को रब के कुरान ने कहा लकद खलक नल इंसाना फी अहसन तकवीम, हम ऐसे इंसान को इतने खूबसूरत सांचे में पैदा करेंगे, यानी कि हमने पैदा कर दिया एक खूबसूरत सांचे में, मगर उस इंसान का वजूद कब आया? रब के कुरान ने कह दिया व इस कुल्ला लिल मलाइकतिस जुदू लि आदम, जब हमने तख्लीक करी हजरत आदम की हमने हुक्म करा उनको सजदा करने का, फसजदू, तमाम मलाइका ने तमाम फरिश्तों ने उनको सजदा कर दिया, इल्ला इबलीस, मगर इबलीस के अबा वस्तकबरा, उसने इनकार करा और तकब्बुर करा, वकान अमीनल काफिरीन, वो नाकाम वालों में से हो गया, वो इनकार करने वालों में से हो गया। रब के उस मुअज्जज नबी की जब रब ने वजूद बना दिया, वो रब के हुक्म से जब ज़मीनों पर भेज दिए गए, हज़रत आदम अलैहि सलातु वस्सलाम से लेकर हज़रत आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबी वसल्लम तक रब लम यज़ल ने 1,24,000 अंबिया किराम अलैहि सलातु वस्सलाम इस रोए ज़मीन पर मुख्तलिफ कौमों पर मुख्तलिफ मिल्लत पर मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ जुबानों के साथ तमाम लोगों की तरफ उन्होंने ये नबी भेजे, मगर रब ने यह भी दिखाया कि जब हज़रत आदम अलैहि सलातु वस्सलाम के दो बेटे हाबिल और काबिल इस धरती पर बनाए गए, इस धरती पर पैदा किए गए, एक ने हक को फॉलो करा, एक ने हक को चाहा, रब ने उसको कामयाब कर दिया, उसका नाम हाबिल हुआ, और दूसरा जो कातिल रहा जिसका नाम काबिल हुआ, रब ने उस दिन से दिखा दिया, हालांकि काबिल ने हाबिल को कत्ल कर दिया, मगर रब ने दिखाया कि हाबिल सीधे रास्ते पर था, उसका खून रायगा नहीं गया। मेरे प्यारों, जब इसी तरह हज़रत आदम अलैहि सलातु वस्सलाम के बाद हज़रत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम इस रोए ज़मीन पर इस धरती पर भेजे गए, अल्लाह के वो प्यारे कलीमुल्ला कहलाए, उनके मद्दे मुकाबिल फिरौन आया, फिरौन ने कह दिया अन रब्बुकुम अलआला, यानी कि मैं बेहतरीन पालने वाला तुम्हारा रब हूँ, मगर हज़रत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम हक पर थे, उन्होंने इस बात को साबित कर दिया। रब ने हज़रत मूसा को दिखा दिया फिरौन को समंदर में गर्क कर के हज़रत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम बाकी रहे, यानी के बातिल मिट गया, हज़रत मूसा अलैहि सलातु वस्सलाम बाकी रहे। मेरे प्यारे भाइयों, जब कौम समूद ने हज़रत शुएब अलैहि सलातु वस्सलाम को जब उन्होंने सताया, हज़रत शुएब अलैहि सलातु वस्सलाम की कौम को, कौम समूद को रब के अज़ाब ने नेस्त व नाबूद कर दिया, मगर हज़रत समूद हज़रत शुएब अलैहि सलातु वस्सलाम बाकी रहे। रब ने दिखा दिया कि हक बाकी रहा, बातिल मिट गया। मेरे प्यारों, हज़रत नूह अलैहि सलातु वस्सलाम जिनको आदमे सानी कहा जाता है, जब वो अल्लाह के दस्ते कुदरत से तमाम लोगों के पास हक का पैगाम देकर गए, मगर उनका इनकार करा, लोगों को अल्लाह ने दिखा दिया कि हज़रत नूह अलैहि सलातु वस्सलाम को मेरे रब ने बचा दिया, और उस तूफ़ान नूह में रब ने पूरी कायनात के लोगों को गर्क कर दिया। हज़रत नूह अलैहि सलातु वस्सलाम हक पर थे तो वो बाकी रहे, बाकी कौन को रब ने गर्क कर दिया। मेरे प्यारों, हज़रत लूत अलैहि सलातु वस्सलाम जब इस रोए ज़मीन पर आए, उन्होंने हक का प्रचार करा, मगर कौम ने नाफरमानी करी, रब ने पूरी कौम को मिटा दिया। किसको मिटा दिया? नबी कौन थे? हजरत, और आवाज से बोलो, समझ आ रही है ना बात को? हाँ, इसने मैं रुक गया, पर चले रेलगाड़ी चलती जा रही है। किसको? हजरत लूत अलैहि सलातु वस्सलाम को रब ने बाकी रखा,
पूरी कौम मिट गई, रब ने दिखा दिया हक बाकी रहा, बातिल मिट गया। मेरे प्यारो, हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम से कबल वो नबी जिसकी दुआओं का नतीजा हम हैं, वो नबी जिसकी दुआओं का समरा हम हैं, वो नबी जिसकी औलाद में रब्बे कायनात ने हजरत आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि व आलि व सहाबी वसल्लम को पैदा कर दिया, यानी कि अल्लाह के खलील हजरत इब्राहिम अलैहि सलात व सलाम, जब उन्होंने कौम से पूछा अततखिज़ु असनामन आलिहा, क्या तुम बुतों को अपना इलाह मानते हो, कौम ने उनको आग में फेंक दिया। रब के कुरान ने कहा कुलना याना रुकूनी बर्दौ व सलामन अला इब्राहिम, रब कहता है हमने कहा ए आग ठंडी हो जा और सलामती वाली बन जा मेरे खलील पर। लोगों ने देखा जिन्होंने आग में डाला मगर मेरा इब्राहिम खलीलुल्लाह बाकी रहा, कौम मिट गई हक बाकी रहा, कौम मिट गई, रब ने उनकी नबूवत उनके औलादों पर अता कर दिया। अब नंबर आता है हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम का, ईसाइयों ने उनको फांसी देने की नाकाम कोशिश करी, रब के कुरान ने ऐलान कर दिया वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम बर रफअहुल्लाहु इलैह, कि हम ना हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम ना कतल हुए ना सूली में लटकाए गए, बल्कि कि ये मामला हमने तुम्हें शुबह में डाल दिया। अल्लाह ने उनको आसमानों पर उठा लिया, पूरी कायनात ने देखा हजरत ईसा अलैहि सलातु वस्सलाम बाकी रहे, हक बाकी रहा, बातिल मिट गया। मेरे प्यारो, अब आता है नंबर आमना के लाल जिगर ताजदार मदीना ताजदार खत्म रसूल ताजदार खातमुन नबीयीन ताजदार खत्म नबूवत, यानी के इमामुल अंबिया सैयदुल अतकिया शाफिल महशर शाफिल मुजनिबीन सरवर कायनात आमना के लाल जिगर अब्दुल्ला के नूर नजर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा, सब बोलो सल्लल्लाहु, और आवाज से बोलो सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही व असहाबी वसल्लम। जब इस रोए ज़मीन पर आए तमाम दुनिया वालों ने देखा रब के प्यारे नबी ने कह दिया कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह, कह दो लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह। अबू लहब ने कह दिया तब्बल लका अलिहाजा जमाना लका, हलाकत हो तेरे लिए मोहम्मद नऊज़ बिल्ला, क्या तूने हमें इस काम के लिए जमा करा। रब के कुरान की आयत नाजिल हो गई तब्बत यदा अबी लहब व तब, मेरे प्यारे भाइयों दूसरी तरफ जब ये पैगाम अबू बकर तक पहुंचता है रब के नबी कहते हैं कुलू आमन्ना, रब का वो प्यारा दुलारा यार गार कहता है आमन्ना वसल्लमना। जब ये पैगाम पहुंचता है उमर खत्ताब के कानों में उमर खत्ताब कहता है आमन्ना वसल्लमना, जब ये पैगाम पहुंचता है उस्मान गनी तक तो उस्मान गनी कहता है आमन्ना वसल्लमना, जब ये पैगाम पहुंचता है हैदर कर्रार तक, जब ये पैगाम पहुंचता है अब्दुल्ला बिन मसूद तक, जब ये पैगाम पहुंचता है अब्दुल्ला बिन उमर तक, जब ये पैगाम पहुंचता है हजरत तलहा तक, जब ये पैगाम पहुंचता है सार बिन अबी वकास तक, जब ये पैगाम पहुंचता है हजरत अबू हुरैरा तक, जब ये पैगाम पहुंचता है हजरत अबू दुजाना तक, जब ये पैगाम पहुंचता है हजरत अबू महजूरा तक, जब ये पैगाम पहुंचता है अल्लाह के नबी के जानिसारों तक, मक्का वालों तक भी पहुंचा, मदीना वालों तक भी पहुंचा। रब के उन दिलारों ने जब ये पैगाम सुना सब ने कह दिया आमन्ना वसल्लमना, कुफार मुशरिकीन उनके मद्दे मुकाबले में आ गए, गज़वा बदल लड़ी गई, मगर रब ने ये तकदीर फतह मुसलमानों के हाथों में रखी, गज़वा खंदक लड़ी गई मगर ये फतह रब ने मुसलमानों के हाथों पर रखी, गज़वा तबुक लड़ी गई मगर ये फतह रब के इन जानिसारों के हाथों में रखी। फतेह मक्का जब मिला मुसलमानों के हाथों में रब ने पूरी कायनात वालों को दिखा दिया जो काफिर और मुशरिकीन मेरे नबी को मिटाना चाहते थे, जो कुफार मुशरिकीन इस दीन इस्लाम को ख़त्म करना चाहते थे रब ने उनको ख़त्म कर दिया, मगर मेरे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम भी बाकी रहे, उनके सहाबा भी बाकी रहे, दीन इस्लाम भी बाकी रहा, नमाज भी बाकी रहा, कुरान भी
बाकी रहा, जकात भी बाकी रही, हज भी उसी तरह जारी रहा, रब का बैतुल्लाह भी जारी रहा, मक्का के वादी वादी में ला इलाहा इल्लल्लाह गूंज उठा, मदीना की वादी वादी में ला इलाहा इल्लल्लाह गूंज उठा, रब ने तमाम लोगों को दिखा दिया कि हक बाकी है, बातिल मिट गए। मेरे प्यारे भाइयों, उन सहाबा से दीन इस्लाम ताबियों ने हासिल करा, हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल पर वो जुल्म सितम डाए गए, मगर अहमद बिन हम्बल ना झुका। मेरे प्यारे भाइयों, हक बाकी रहा, बातिल मिट गए। हिंदुस्तान की सरजमीन पर अंग्रेजों ने दावा बोल दिया, जंग लड़ी गई, सारे उलमाए किराम मैदानों पर आ गए, दुनिया वालों ने देखा हुसैन अहमद मदनी, कासिम नानोतवी, हजरत गंगोही, उन अंग्रेजों का मुकाबला करा, उन कांग्रेस का मुकाबला करा। रब ने वो दिन दिखा दिए कि अंग्रेजों ने हिंदुस्तान की सरजमीन छोड़ दी, सारे भाग गए। मेरे प्यारे भाइयों, रूस जिसने अपने ताकत पर तकब्बुर करा, जिसने अपने असलहे पर तकब्बुर करा, जिसने ये समझा ताकत हमारी है, रब ने दिखा दिया अफगानिस्तान की सरजमीन पर कि इन पगड़ियों वालों ने रूस को मार भगाया। इसके बाद क्या होता है, 20 साल अमेरिका के साथ अफगानिस्तान की जंग हुई, दुनिया ने देखी, मगर मेरे प्यारों, रब ने दिखा दिया उन पगड़ी वालों ने अमेरिका को भी भगा दिया। रब का हक बाकी रहा, बातिल मिट गया, क्यों ना मिटता, मेरे रब ने कुरान में कह दिया, लई यजुर्रुकुम इल्ला अज़ा वई युकातिलुकुम युवल्लुकुमुल अदबार सुम्मा ला तुनसरून, यानी ये तुम्हें तकलीफ नहीं पहुंचाएंगे जब तुम इनके साथ कताल करोगे, ये पीठ फेर कर भागेंगे। मेरे प्यारे भाइयों, हमने तो हक अपनी आंखों से देखा, हमने तो देखा अमरीका भी भागा, हमने तो देखा रूस भी भागा, लेकिन मेरे बांग्लादेश के नौजवानों, तुमने तो अपनी आंखों से देखा जब 5 अगस्त का दिन सरजमीन बांग्लादेश में आया, पूरी दुनिया ने देखा, अरब ने भी देखा, अजम ने भी देखा, अंग्रेज ने भी देखा, कांग्रेस ने भी देखा, जब मुल्क बांग्लादेश के ये नौजवानों ने सरों पर कफन बांधे, इनका मुकाबला करा, 5 अगस्त को सारे हिंदुस्तान में भाग गए। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद।